दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो मैं हूं मेघराज। आज हम बात करने वाले हैं, काफ़ी व्यक्तियों के स्मार्टफोन के अंदर आवाज़ नहीं आ रही है, क्लियर वॉइस नहीं आ रही है या लाउड साउंड नहीं आ पा रहा है। तो यार, इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया जाता है, इस प्रॉब्लम को कैसे सही किया जाता है, वो आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं। वीडियो दोस्तों इन्फॉर्मेटिव के साथ साथ नॉलेजेबल भी रहने वाली है। तो यार, आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। इसके लिए आपको अपने प्ले स्टोर पर जाना है और प्ले स्टोर पर नहीं, आपको इसके लिए अपने स्मार्टफोन के सेटिंग में जाना है। स्मार्टफोन के सेटिंग के अंदर आपको जाना है साउंड एंड वाइब्रेशन। साउंड्स एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको क्लिक करना है। या फर्स्ट ऑफ ऑल, वॉल्यूम अगर आपका फुल नहीं है तो सभी वॉल्यूम आपके यहाँ से फुल होने चाहिए। एआई असिस्टेंट है तो उसका भी वॉल्यूम आपका फुल होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर साउंड क्वालिटी के अंदर जाना है। साउंड क्वालिटी अगर आपने एज ए बैलेंस्ड रख रखी है तो बैलेंस्ड आएगी। अगर आप उसको कस्टम करना चाहते हैं तो कस्टम कर सकते हैं। यहाँ पर बेस बोर्ड करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। डायनामिक रखना चाहते हैं तो वो रख सकते हैं। क्लियर रखना चाहते हैं तो क्लियर रख सकते हैं। हम बैलेंस रखना चाहते हैं, हमने बैलेंस कर दिया है। अंडर 30 ओल्ड एज है या 30 से 60 है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ 30 से ज़्यादा रखेंगे तो इसमें आपका जो साउंड की क्वालिटी है वो थोड़ी अच्छी आएगी। तो आप ये रखिए, उसके अंदर यहाँ क्लियर साउंड आप सेलेक्ट करके रखिए। यहाँ पर एक क्लियर साउंड आप रखिए। और इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर आपके फ़ोन में अगर यहाँ लाउडनेस से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम है तो इसको आप यहाँ कर सकते हैं कि लाउडनेस को नॉर्मलाइजेशन कर सकते हैं। लेकिन यार, हमें लाउडनेस चाहिए, हमें नॉर्मल नहीं चाहिए, हमें लाउड चाहिए। अब काफ़ी व्यक्तियों को ये ऑप्शन ऑन है तो इसको बंद करिए। और एप साउंड अगर आपको किसी तरह का ऐड कर रखा है तो उसको हटाइए। और दूसरा स्टेप आपको क्या करना है, अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर किसी भी तरह की वॉल्यूम से रिलेटेड आपने साइलेंट मोड या कुछ भी ऐसा लगा रखा है उसको हटाइए और फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करें। आपके फ़ोन में जो इश्यूज़ थे वो सभी फिक्स हो जाएंगे और इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल पाएंगे। सो आई होप दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो एंड पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।